सो हेलो गाइस एंड वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल मोबाइल हेल्प पर। आज के वीडियो में बात करने वाले हैं पोको M6 5G के फ़ोन में वॉल्यूम प्रॉब्लम को सोल्व कैसे करें। अगर आवाज़ आपका कम आ रहा है उसको बढ़ाना चाहते हो तो कैसे बढ़ाओगे, इस वीडियो में लाइव प्रूफ बताऊंगा। अगर हमारी वीडियो आपको यूजफुल लगे तो लाइक कीजिए और शेयर कीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। सेटिंग ओपन करना, आपके सामने ऐसा इंटरफेस होगा। आपको थोड़ा सा ऊपर की तरफ इसको सर्च का आइकान देखने को मिलेगा। सर्च के आइकान पे आपको क्लिक कर देना है। सर्च के आइकान पे जब क्लिक करोगे तो यहाँ पे सर्च करने का MOBO, यहाँ पे जैसे सर्च करोगे मोनो का ऑप्शन देखने को मिल जाता है नीचे साइड पे। इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं पहला वाला ऑप्शन मोनो का, इसको ऑन कर देना। इसके बाद यहाँ पे नीचे वाला ऑप्शन देखने को मिलता है आवाज़ का, इसको जितना बढ़ाना चाहते हो तो बढ़ा लीजिए। आपका जब आवाज़ कंप्लीट हो जाए जहाँ पे वहाँ पे ले जाके आपको छोड़ देना, आपकी आवाज़ का प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगा। इसी तरह सेटिंग करना है और कुछ भी नहीं करना है गाइस।